अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों के, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे और खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं ज़हरा इन किचन। इस वक्त आपके सामने मज़ेदार फ्राइड चिकन मौजूद है और इंशाअल्लाह इसकी रेसिपी जल्द मेरे चैनल पर देख सकेंगे। आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें। शुक्रिया।